हेलो दोस्तों, मेरे पास एक फ़ोन है Realme 2। इसमें चार्ज नहीं होता है, सिर्फ ऐसे दिखाता है, चार्ज होता नहीं है, पॉइंट नहीं बढ़ता है। तो आइए इसका चार्जिंग सॉकेट चेंज कर देते हैं। ध्यान से खोलेंगे क्योंकि इसका फिंगरप्रिंट पीछे लगा होता है। अगर कहीं खिंचा गया तो उसका फिंगरप्रिंट का बेल्ट कट जाता है, तो इसीलिए थोड़ा सावधानी से निकालेंगे। ये है फिंगरप्रिंट, निकाल लिए। अभी इसका स्क्रू निकाल लेंगे फटाफट। दोस्तों, वीडियो थोड़ा भले लंबा होगा, आप लोग ध्यान से देखना तो अच्छे से समझ में आएगा प्रॉपर तरीके से कैसे काम किया जाता है। क्या वीडियो कटिंग कटिंग करके बनाते हैं तो मज़ा नहीं आता है देखने में भी, और समझ भी नहीं आता है उतना। आइए इसको स्टैंड में लगा लेते हैं पीसीबी को। वैसे बहुत लोग तो क्या है, पूरा ये सब बोर्ड ही नया डाल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि सिर्फ चार्जिंग सॉकेट का ही प्रॉब्लम है। तो पूरा सब बोर्ड नया नहीं डालना चाहिए क्योंकि ये है ओरिजिनल रहता है सर्विस सेंटर का। तो इसीलिए हमको जब तक बोर्ड में कोई प्रॉब्लम ना हो या बोर्ड टूट ना जाए तब तक हमको चेंज नहीं करना चाहिए पूरा सब बोर्ड, क्योंकि चार्जिंग सॉकेट तो आराम से मिल जाता है। इसलिए हमको ओरिजिनल सब बोर्ड निकाल के कॉपी मार्केट वाला नहीं डालना चाहिए। आइए लगा लेते हैं एल्युमिनियम फॉल, नहीं तो माइक ख़राब होने का चांस रहता है। इसमें देखिए अच्छा वाला फ्लेक्स यूज़ करेंगे, फ्लेक्स पेस्ट। ये थोड़ा यूज़ करते हैं लेकिन इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है। कोई ज़रूरत नहीं है कि एकदम ख़राब क्वालिटी का बहुत ज़्यादा इस पर डाल दिया जाए। बहुत ज़्यादा डालते हैं तो क्या है, वो माइक में जाता है, माइक भी ख़राब हो जाता है। इसलिए बहुत ज़्यादा पेस्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा इसको लेकिन अच्छा क्वालिटी का पेस्ट यूज़ करो। काम करते करते वीडियो बनाना बड़ा परेशानी का काम रहता है, लेकिन आप लोगों की प्यार की वजह से बनाना पड़ता है। दोस्तों, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा है, ताकि आप लोग जब कमेंट करके बताते हैं तो हमको भी अच्छा लगता है, हमको भी हौसला मिलता है कि हाँ, हमारा वीडियो कोई देखता है। इसको बहुत ज़्यादा हीटिंग पे नहीं करते, नहीं तो बोर्ड ख़राब हो जाता है। कम हीटिंग ही रखना है और एयर भी कम ही रखना है। उसके बाद थोड़ा समय लगता है लेकिन प्रॉपर तरीके से निकल जाता है। हमें बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना चाहिए। जल्दबाजी करने से ख़राब हो जाता है, बल्कि अच्छे ढंग से काम नहीं हो पाता है। इसीलिए तो जो नए नए टेक्नीशियन हैं वो लोग पूरा सब बोर्ड नया डाल देते हैं, जबकि हमको ओरिजिनल सब बोर्ड कभी निकाल के फेंकना नहीं चाहिए, हमको वही इस्तेमाल करना चाहिए। क्योंकि ओरिजिनल जैसा लगा आता है कंपनी से, उस तरीके का मार्केट में मिल नहीं पाता है। तो उसमें बहुत सारे इश्यूज आते हैं, जैसे नेटवर्क स्लो हो जाता है, वीक पकड़ने लगता है, या बहुत सारा ऐसे, क्योंकि उसमें बहुत कम कंपोनेंट लगे होते हैं कॉपी वाले में, और ओरिजिनल वाला तो कंपनी उसके हिसाब से ही डिज़ाइन करती है। इसलिए हमको सिर्फ और सिर्फ चार्जिंग सॉकेट ही डालना चाहिए।
आईडी सोल्डिंग की मदद से साफ़ कर लेते हैं बढ़िया से। हमारे पास आयरन है T12, बहुत अच्छा क्वालिटी का आयरन है। सामान अच्छा रहता है तो काम भी हो पाता है बढ़िया से। सामान ही नहीं रहता अच्छा तो फिर काम नहीं हो पाता। सोल्डिंग जो है बढ़िया क्वालिटी है, लेकिन ये डी सोल्डिंग बिग जो है ये अच्छा क्वालिटी का नहीं था, इसके लिए हमने अभी टेम्परवारी ले लिया सस्ता वाला। वैसे मैं मैकेनिक का या सनशाइन का यही सब यूज़ करता हूँ, क्योंकि इसके अच्छे क्वालिटी के सामान आते हैं। थोड़ा सा उससे महंगा पड़ता है, लेकिन काम करने में मज़ा आ जाता है। इसको कपड़े में पेट्रोल लगा के थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। यहाँ पे ज़्यादा लिक्विड नहीं डालना रहता है, क्योंकि माइक ख़राब होने का चांस रहता है, इसलिए कपड़े में थोड़ा लगा के साफ़ कर लेंगे अच्छे से। तब तक मैं चार्जिंग सॉकेट निकाल लेता हूँ। दोस्तों थोड़ा वेट करना, क्योंकि मिल नहीं रहा था इसका चार्जिंग सॉकेट। मेरे पास एक ही पीस कहीं पड़ा है, ये देखिए एक पीस मेरे पास है, प्रॉपर इसी मॉडल का है। दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, इससे हमको भी थोड़ा हौसला मिलता है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि कोई भी मैं अगर वीडियो बनाऊंगा या कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिलेगा, तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं। पहले इसके पिंस को अच्छे से पेस्ट लगा देते हैं, उसके बाद में सोल्डिंग लगा लेंगे। इससे क्या हमारा प्रॉपर तरीके से जॉइंट पकड़ पाता है। राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। दोस्तों मैं इसमें कोई म्यूज़िक वगैरह इसलिए नहीं सेट कर रहा हूँ इस वीडियो में, क्योंकि कोई म्यूज़िक डालो तो उसमें भी कॉपीराइट आने का इशू रहता है, इसके लिए मैं कोई म्यूज़िक वगैरह नहीं डाल रहा हूँ। कोई म्यूज़िक डालो या कुछ डालो तो थोड़ा कॉपीराइट या उसका और रहता है, इसीलिए मैं ऐसे ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसको थोड़ा पेस्ट लगा लेते हैं, उसके बाद में इसमें थोड़ा सोल्डिंग लगा लेंगे। सोल्डिंग से तो क्या है अच्छे से सोल्ड हो पाएगा। इसको ब्लोअर की मदद से लगाते हैं ताकि अच्छे से फिट हो पाए। बाद में फिर सेट कर लेंगे। ब्लोअर से पहले इसको हीट करके मेल्ट कर लेंगे।
ये थोड़ा मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद में चार्जिंग सॉकेट इस पर रखेंगे तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से लग जाता है। देखिए अभी अच्छे से मेल्ट हो रहा है, मेल्ट हो जाएगा तो फिर चार्जिंग सॉकेट इसमें रख देंगे, बहुत परफेक्ट तरीके से फिट हो जाएगा। ये थोड़ी सी मेहनत करने के लिए बहुत लोग पूरा सबूत नया डाल देते हैं। देखिए बढ़िया से फिट हो गया। देखिए हमारा फिट हो गया बढ़िया से। अभी इसको आयरन की मदद से थोड़ा और अच्छे से सोल्डर कर देंगे ताकि जल्दी इसका पिन निकले ना। इससे क्या है, परफेक्ट काम रहेगा तो कस्टमर भी सोचेगा हाँ इधर से रिपेयर करवाया था तो जल्दी ख़राब नहीं हुआ है, लाइफ थोड़ा अच्छा था। इसके लिए काम में कोई वो नहीं करना चाहिए, भले ही थोड़ा लेट लगे लेकिन काम एकदम परफेक्ट करना चाहिए। इससे क्या अपना कस्टमर जो है टूटता नहीं है। एक का अगर अच्छा काम करके देते हैं तो वो दूसरे को भी बताता है, अगर उसका कहीं ख़राब हो गया तो दूसरे को भी बोलता है उधर मत जाना, अच्छा काम नहीं होता है ऐसा करके। इसके लिए कभी भी काम करें तो परफेक्ट करें। अच्छे सोल्डिंग कर देंगे इसको, चारों पिन को अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे ताकि जल्दी उखड़े ना, हिले ना। क्योंकि हिलता है तो फिर बाद में लूज़ कांटेक्ट पकड़ने लगता है। इसलिए कंपनी ने ज़्यादातर में 4 टांग आता है, इसमें 6 टांग दे दिया ताकि इसका मजबूती और बढ़ जाए। ये हमारा लग के कंप्लीट हो गया। थोड़ा सा साफ कर लेंगे कपड़े से। लिक्विड डालने की ज़रूरत नहीं होता है क्योंकि माइक में जाएगा तो माइक भी ख़राब हो जाएगा, इसीलिए हमको लिक्विड डालना नहीं है, सिर्फ कपड़े से थोड़ा साफ कर लेना। आइए फिटिंग करके चेक करते हैं क्या कंडीशन है। दोस्तों ध्यान से फिटिंग करें क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है हम जल्दीबाजी में नेटवर्क का ये वायर ही लगाना भूल जाते हैं, तो क्या होता है बेचारे कस्टमर का वीक सिग्नल आता है। इसीलिए चार्जिंग सॉकेट डालते समय इसका ध्यान रखें लास्ट में फिटिंग करते समय, क्योंकि अगर अच्छे से फिट नहीं रहता तो कस्टमर का वीक सिग्नल आता है, फिर वो बेचारा परेशान होता है। नेटवर्क बहुत कम आ रहा है और कहीं दूसरी जगह अगर लेके चला गया तो उसको 200-400 रुपये और देना पड़ता है नेटवर्क रिपेयर का।
इसीलिए जब भी काम करें तो थोड़ा ध्यान से करें ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो अपने वजह से। Ya tadi Bon. Ah. देखिए दोस्तों, चार्ज पकड़ लिया है, अभी चार्ज भी होने लगेगा। देखिए चार्ज होने लगा। थैंक यू फॉर वाचिंग और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।